ୱେଲକମ୍ ବ୍ୟାକ୍ ଟୁ ଭଲ୍ୟୁମ୍ ଟୁ। ତେବେ ସ୍ନେହର ଭାଇ ଭଉଣୀମାନେ, ପ୍ରଥମ ଭଲ୍ୟୁମ୍ରେ ଆମେ ଶୁଣିଥିଲେ ଯେ ଆଜି ଆମମାନଙ୍କର ବଢ଼ି ବଢ଼ି ଚାଲିଥିବା ରୋଗବିଧିର କାରଣ, ସେ ଚାରୋଟି କାରଣ ଆମେ ଶୁଣିଲୁ। ଏବଂ ମୁଖ୍ୟତଃ ଆମମାନଙ୍କର ରୋଗବିଧି ଆସିଥିବା ସବୁ କାରଣ, ମୁଖ୍ୟତଃ କାରଣ ହେଲା ଆମମାନେ କରିଚାଲିଥିବା ପାପ। ଏବଂ ଏ ରୋଗ ଦୁର୍ଦ୍ଦଶାରୁ, ଏ ପ୍ରକାର ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ନୂଆ ନୂଆ ରୋଗରୁ ରକ୍ଷା ପାଇବା ପାଇଁ ଆମ ପାଇଁ ଗୋଟିଏ ମାତ୍ର ରାସ୍ତା ବା ଗୋଟିଏ ମାତ୍ର ବାଟ ଅଛି। ସେଇ ବାଟ ହେଉଛନ୍ତି ପ୍ରଭୁ, ସ୍ୱୟଂ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ। କାରଣ ଜନ ସୁସମାଚାର 14 ଅଧ୍ୟାୟ 6 ପଦରେ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ନିଜେ ସ୍ୱୟଂ କହିଲେ ଯେ ମୁଁ ହିଁ ପଥ, ସତ୍ୟ ଏବଂ ଜୀବନ। ତେଣୁ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁଙ୍କ ଠାରେ ହିଁ ଆମ ଜୀବନର ସବୁ ସମସ୍ୟାର ସମାଧାନର ରାସ୍ତା ବା ବାଟ କେବଳ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁଙ୍କ ପାଖରେ ହିଁ ଅଛି। ଏବଂ ଏଇ ଯେଉଁ ଚାରିଟି କାରଣ ଆମେ ଦେଖିଲୁ, ଏ ଚାରିଟି କାରଣ ତ ତିନିଟି କାରଣ ଯାକ ସବୁ ପ୍ରାୟ ଡାଇରେକ୍ଟ ହଉ ଇନଡାଇରେକ୍ଟ ହଉ ସବୁଥିରେ ଶୈତାନର ହାତ ଥାଏ। ଶୈତାନ ଦ୍ୱାରା ହିଁ, ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷରେ ହଉ ବା ପରୋକ୍ଷରେ ହଉ, ଶୈତାନର ଦ୍ୱାରା ହିଁ ଆମର ରୋଗବିଧି ସବୁ ଆସିଥାଏ। ତେଣୁ ଲେଖା ଅଛି ଯେ ଆପଣଙ୍କର ପ୍ରଥମ ଜହନ 3:8 ପଦରେ ଶୈତାନର ଏ ପ୍ରକାର ସମସ୍ତ ମନ୍ଦ କାର୍ଯ୍ୟକୁ ଧ୍ୱଂସ କରିବା ପାଇଁ ହିଁ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ଏ ପୃଥିବୀକୁ ଆସିଲେ। ତେଣୁ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ଆମମାନଙ୍କୁ ରୋଗବ୍ୟାଧିରୁ ମୁକ୍ତ କରିବା ପାଇଁ, ପାପର ବନ୍ଧନରୁ ମୁକ୍ତ କରି ଅନନ୍ତ ଜୀବନ ଦେବା ପାଇଁ ଆସିଲେ। ତେଣୁ ତାଙ୍କର ପ୍ରଥମ କଥା ହେଲା ଶୈତାନର ସମସ୍ତ ଶକ୍ତିକୁ ଚୂର୍ଣ୍ଣ କରିବା ପାଇଁ ବା ଧ୍ୱଂସ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ଆସିଲେ। ତେଣୁ ଦେଖନ୍ତୁ, ପ୍ରଥମର ଅଭିଶାପରୁ, ବନ୍ଧନରୁ ଆମ ପ୍ରଥମରେ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ମୁକ୍ତ କଲେ। ତେଣୁ ଏହି ପ୍ରକାର ଲେଖାଯାଇଛି ଯେ ଗାଲାତୀୟ 3:13 ପଦରେ ଏହି ପ୍ରକାର ଲେଖାଯାଇଛି ଯେ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ଆମ ନିମନ୍ତେ ଅଭିଶପ୍ତ ହେଲେ ବା ଅଭିଶାପର ମରଣ ଭୋଗିଲେ, ଯେପରି ଆମମାନଙ୍କୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଅଭିଶାପର ବନ୍ଧନରୁ ମୁକ୍ତ କରି ସୁସ୍ଥ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ଅଭିଶପ୍ତ ବନ୍ଧନ କଲେ। କାରଣ ଦ୍ୱିତୀୟ ବିବରଣୀ 21:23 ପଦ ଲେଖାଯାଏ, ଯିଏ ଗଛରେ ଟାଙ୍ଗି ହେଇ ମରେ ବା ଯିଏ ଗଛରେ ଓହଳି ମରେ, ସେମାନେ ଅଭିଶପ୍ତ ଲୋକମାନେ ମରିଥାନ୍ତି। ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁକୁ ମଧ୍ୟ ଗୋଟେ ଶୁଖିଲା ଗଛ ବା କୃଷରେ ଗୋଟେ ଗଛ, ସେ କୃଷ ଉପରେ ତାଙ୍କୁ ହତ୍ୟା କରାଗଲା। ତେଣୁ ସେଟା ଅଭିଶାପର ବନ୍ଧନ ବୋଲି, ଅଭିଶାପର ମରଣ ବୋଲି ଆମକୁ କୁହାଯାଉଛି। ଆମ ସମସ୍ତ ମାନବ ଜାତିକୁ ଅଭିଶାପର ବନ୍ଧନରୁ ମୁକ୍ତ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ଅଭିଶପ୍ତ ମରଣ ଭୋଗୀ କୃଷରେ ମରିଥିଲେ। ଦ୍ୱିତୀୟ କଥା ହେଲା ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ଆମମାନଙ୍କର ପାପ କ୍ଷମା କଲେ, ପାପର ମୁକ୍ତ କଲେ। କାରଣ ମାଥି ସୁସମାଚାର 9:6 ପଦରେ ଲେଖାଯାଇଛି ଯେ ଏ ପୃଥିବୀରେ ମାନବ ଜାତିର ପାପ କ୍ଷମା କରିବାର ଅଧିକାର କେବଳ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁଙ୍କର ହିଁ ଅଛି, ତା ସ୍ପଷ୍ଟ ଭାବରେ ଲେଖାଯାଇଛି। ତେବେ ସ୍ନେହର ଭାଇ ଭଉଣୀମାନେ, ତେଣୁ ପ୍ରଥମ ଜହନ 2:2 ଜାତି ଧର୍ମ ବର୍ଣ୍ଣ ନିର୍ବିଶେଷର ସମସ୍ତ ମାନବ ଜାତିର ପାପର ପ୍ରାୟଶ୍ଚିତ କରିବା ପାଇଁ, ପାପର କ୍ଷମା କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ କାଲବାରୀ କ୍ରୁଶରେ ନିଜେ ମରିଲେ ଏବଂ ଆମର ପାପର ପ୍ରାୟଶ୍ଚିତ ସାଧନ କଲେ। ଏହି ବିଶ୍ୱାସ ଗୂଢ଼ ରହସ୍ୟକୁ ଯେଉଁମାନେ ବିଶ୍ୱାସ କରିବେ ଏବଂ ବିଶ୍ୱାସ ବାକ୍ୟଭିତ୍ତିକ ଜୀବନଯାପନ କରିବେ, ସେମାନେ ନିଶ୍ଚୟ ସେମାନେ ପରିତ୍ରାଣ ପାଇବେ, ପାପ ସେମାନଙ୍କୁ କ୍ଷମା ହେବ। ସ୍ନେହର ଭାଇ ଭଉଣୀମାନେ, ପ୍ରଥମ ଜହନ 1:9 ପଦ ସେଥିପାଇଁ ଲେଖା ହେଇଛି, ଆମେମାନେ ଯଦି ନିଜେ ନିଜେ ଆମର ପାପ ସ୍ୱୀକାର କରିବା, ତାହେଲେ ପ୍ରଭୁ ଆମମାନଙ୍କର ସକଳ ପାପ କ୍ଷମା କରି ସମସ୍ତ ଅଧର୍ମରୁ ଉଦ୍ଧାର କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଭୁ ଚିର ବିଶ୍ୱସ୍ତ ଅଟନ୍ତି ବୋଲି ଏହି ପ୍ରକାର ଲେଖାଯାଇଛି। ଆମେ ଯଦି ଆମର ପାପ ସ୍ୱୀକାର କରୁ, ତେବେ ଯିଏ ବିଶ୍ୱସ୍ତ ଓ ନ୍ୟାୟବାନ, ସେ ଆମର ପାପ କ୍ଷମା କରିବେ ଏବଂ ସମସ୍ତ ଅଧର୍ମରୁ ଆମକୁ ଧୌତ କରିବେ।
तेणु स्नेह भाई भाई मैंने से जीशु आम विश्वास करवा तेरे प्रभु आम सकल पाप क्षमा कर रहस्य को आमर पुरातन बाइबल समर्थन करणे करे कारण जिसाए पुस्तक 43:25 जिसाए 1:18 लिखाजे आम जदि आम पापर प्रायश्चित करने अनुतप्त होगा तेल प्रभु आम सकल सिंदूर वर्णर पाप सकल को हिम सदृश सफा करे और जिसाए 43:25 प्रभु कहते जे मु तुम पाप को आउ के मन पकेबी नहीं सब पाप मु क्षमा करी एवं आपणकर जिसाय 44:22 सुधा लेखे प्रभु परमेश्वर कहती जे कला मेघ को एवं कुहुड़ी को जे भाई मुझे निर्मल करदे मुझ तुम समस्त पाप को मुझे निर्मल कर सारी मिखा पुस्तक 7:19 पदर प्रभु प्रतिश्रुति कहते जे आम मान समस्त पाप को परमेश्वर गभीर समुद्र मध्य निक्षिप्त करे से दयालु परमेश्वर आम सब पाप क्षमा कर संपूर्ण निर्मल करने से आम मानक विश्वस्त से प्रतिश्रुति दे सारी केवल आम आम निज निजर पाप स्वीकार कर अनुतप्त होगा प्रभु पाखु फेरले आमर सबल पाप क्षमा कर आमर पाप क्षमा है वान्स आम पाप क्षमा है ऑटोमेटिक आम मान रोग विधि सुस्थ हो कारण आम देखलु जे आपणकर मार्क सुसमाचार 2:5 मत्स्य सुसमाचार 9:2 आम देखलु प्रभु जीशु पक्षाघाती रोगी मान कहले तुम पाप क्षमा करागला पाप क्षमा करू करू से माने पूरा सुस्थ हेले एवं खटिया दूरी से माने आराम से माने घर को फेरी आम देखा पाचु एवं देखो आपणकर जिते आम मान समाज मध्य महामारी आसे महामारी अर्थ है जेकोसी बेमार द्वारा जदि शताधिक लोक हजार संख्या लोक मृत्युवरण करती ताकू आम कौ महामारी बहु संख्यार मरण बा महामारी कही था जिते महामारी आसे विभिन्न रोग आसे तेरे से परमेश्वर कि आमको बाट रखी से विषय धर्मशास्त्र बाइबल कौन कहे ताकि पढ़ी शुणी दूसरी द्वितीय इतिवृत्ति बा द्वितीय सेकेंड क्रॉनिकल 7:14 पदरे प्रभु ए कहती जनता मध्य महामारी घटाइवा समय रे मोर नाम धरी मोर स्वजन जदि निज को नम्र करिवे मोर संधान पूर्वक मोर सन्निधान जदि प्रार्थना करिवे से मानकर दुष्कर्म जदि विमुख हेबे तेबे मु स्वर्गधाम से मानकर प्रार्थना शुणीबी से मानकर पाप को क्षमा करिबी तत्संगे संगे देश टी समस्त को सुस्थ करी प्रभु से आम मान दंड दे सत आम पाप लगे कि दयालु परमेश्वर आम अनुताप कले आम फेरी आसे आम मान क्षमा देवाई प्रस्तुत थी ये आप सेकेंड क्रॉनिकल बा द्वितीय नियमवृत्ति 7:14 पदरे से प्रतिश्रुति आमको सुस्थ करने तेरे स्नेहर भाई भाई मैंने आम यहीप्रेक्षी में मन पकड़ पड़ो मन गोटे जिनस मन रखा दरकार अच्छे जनस समाचार 10:30 पद लिखा जाए पिता व पुत्र एक एवं कलशीय 1:16-17 पद लिखा जाए प्रभु आद्यु ही प्रभु जीशु पिता द्वारा ही सबकि सृष्ट होम धर्मशास्त्र कहे तेरे स्नेहर भाई भाई मैंने ये सुस्थ हेलु एवं तापर ये सब वाक्य भरोसा योग्य वाक्य प्रभु वाक्य भरोसा योग्य वाक्य कारण आम देखल जे आपणकर मथ्यू 9:2 एवं मार्क 2:5 जे प्रभु जीशु से कहले तुम पाप क्षमा करागल पक्षाघाती रोगी मैंने कहले और प्रभु जीशु पाप क्षमा करू करू तत्क्षण से सुस्थ हेले उठी चलीगले खटिया धरी से शांति से घर को जीवाटा आम बाइबल आम शुणी सारी तेनालीर वाक्य सब सत प्रभु पदे पदे वाक्य पदे पदे कथार से सुस्थ कले सुस्थ हो गले देखु आपतु आपण मत्स्य सुसमाचार 8:16 पदरे गोटे गोटे वाक्य पदे पदे कथार प्रभु जीशु जो मान भूतग्रस्त बा मंदात्मा जो मान बंधन रखी ग्रास कर देहर मंदात्मा बाहर कले प्रभु जीशु खाली केवल कहते गेट आउट कर सब मंदात्मा चलीगले मंदात्मा को बाहर बाहर करवा क्षणी से मैंने सुस्थ हेले तेणु प्रभु जीशु ही केवल प्रभु जीशु ही शैतान सब प्रकार मंदात्मक विताड़ित कर शक्ति केवल जीशुंर ही अच्छी प्रभु जीशु तक शिष्य मान जहाँ को से अधिकार कारण प्रभु जीशु आम देखार 10:18 एवं मार्क 16:17 देखु प्रभु जीशु आम मानक अधिकार जो मैंने ख्रीष्ट विश्वासी मैंने चेला मान शिष्य मान अधिकार दे तुम रोगी मान सुस्थ कर मंदात्मक विताड़ित कर कृष्टि मान सूचि कर मृत्यु मान जीवित करी बोली प्रभु जीशु पावर ऑफ डेलीगेशन
तांकर शिष्य मानकु बा जो माने तांकर विश्वस्त सेवन शक्ति दे चलिसंती प्रभु जीसु आइदर निजे बा अन्य तांकर विश्वस्त चेला मानकु बा शिष्य मानकु द्वारा मंदात्मक विताडित करियो अधिकार केवल प्रभु जीसुक रही अछि एवं प्रभु जीसु जो मानकु मंदात्मक विताडित करंती से मंदात्म सेवन जीवन ता केबे आसी नथाय तेबे स्नेहर भाई बणी माने एवं प्रभु जीसुक रो देह रे तार सारा देह रे आरोग्य करिबा शक्ति देह रे तांकर प्रभावित होतिला जीसु जहाँ को छुँथिले से माने सुस्थ होतिले बा जीसु को जो माने छुँथिले से माने मते सुस्थ होतिले उदाहरण स्वरूप आपण माथ्यो सुसमाचार 9 अध्याय आपणकर 21-22 रे देखुछु जणे नारी 12 वर्ष काल धरिचे रक्तस्राव रे पीड़ित थिला विभिन्न प्रकार चिकित्सा हेइथिले अनेक टंका सारिसिले किंतु सुस्थ होइ पाइनथिले किंतु से विश्वास कला मने मने भाबिला मु जदि शिशुकर से लुगार गोटे धड़ीटा छुइबी ताले मु सुस्थ हेबी एवं से भिड़ भितर प्रवेश करि से ठेलीपेली जाइ से नारी जीशुकर वस्त्र धड़ी छुईवा क्षणी स्पर्श करू करू से नारी ऑटोमेटिक ता मन को सुस्थ हेले एवं प्रभु जीशु कहले मोर वस्त्र किए छुईले बोली पचारे तेरे स्नेहर भाई बड़ी मैंने ए प्रभु जीशु ही आम मानक सबु आम रोग व्याधि सुस्थ होबार समस्या समाधान रास्ता प्रभु जीशुक अच्छी आम जब फेर विश्वास कराया निश्चित आम उधार पाइबा एवं आम मैंने उधार पाइबा रोग व्याधि उधार पाइबार आउ गोटे आम मानक उपाय अच्छी जे आप देखु जिसाय पुस्तक 38 अध्याय 1-5 राजा हेजेकिया कैंसर बीमार पीड़ित हेले एवं परमेश्वर जिसाय भाववादी को जाए कहले जाओ हेजेकिया राजा कह तुम्हें आ बंशीब नहीं मरव तुम घर सजाड़ दि रेडीज तुम्हें मरव एवं से जिसाय भाववादी चलीगले ए वाक्य शुणला पर राजा हेजेकिया कांथ आड़ को मुह कर अत्यंत विकल रोदन कले कांदिले उच्चस्वर कांदिले एवं परमेश्वर आउ थे जिसाय भाववादी को जाकि कहले जाओ थे फेरिक जाओ राजा हेजेके कह प्रभु यह कहती आम्बे तुम दुख कांद शुणीचु तुम्हें तुम लुह शुणीचु तुम्हें आ मरब ना तुम आयस मंद्र वर्ष वृद्धि कली बोली परमेश्वर ताको कहले तार अर्थ है जनर भाई भाई मैंने आम ईश्वर ठीक विश्वास करी लुह ढाड़ी प्रार्थना करवा एवं आम जब उपवास प्रार्थना करवा तेज आम सुस्थ हो कारण आम देखु माथ्यो सुसमाचार 17:21 प्रभु जीशु निजे कहले प्रार्थना उपवास बिना ए प्रकार मंदा आत्मा को विताड़ित करना तेणु जो मैंने जब आम विभिन्न रोगग्रस्त अभाव अच्छु आम लुह ढाड़ कांदी कांदि जदि फास्टिंग प्रेयर करवा से फास्टिंग प्रार्थना करने द्वारा आम देह जिते प्रकार मंदात्मा थे आम देह गुणी गारड़ी कराई तंत्रमंत्र साधन करंत्रमंत्र गुणी गारड़ी साधन में मंदात्मा थी आमको हईरा कैं ए उपवास फास्टिंग प्रेयर करने द्वारा जिते बड़ जटिल पिस्थित मंदात्मा थे से मंदात्मा दूर हो चली मंदात्मा चल क्षणी आम संगे संगे सुस्थ होगा तेरे स्नेहर भाई भाई मैंने जो व्यक्ति मैंने प्रभु को मनोनीत दास दासी जो मैंने प्रभु जो मैं आरोग्य कर शक्ति दिखाई से मैंने जब हस्त अर्पण कर प्रार्थना करेंगे तेमें आम रोगी मान सुस्थ हो पारा कारण आपण प्रेरित पुस्तक 28:8 साधु पाउल जो मान हाथ रखी प्रार्थना करदे समस्ते सुस्थ हेले जो मान हाथ रखी से प्रार्थना कले से देहर समस्त प्रकार मंदात्मा विताड़ित चलीगले समस्त सुस्थ हेले आपणकर देखा पाच आम जाकब पुस्तक 5:14 पदरे जे मंडली प्राचीन मैने जदि तैल लेपन कर रोगी मान सुस्थ करेंगे जो मैंने आपणकर मंडली भर जो वयोज्येष्ठ थे उत्तम विश्वासी थे से मैंने एकत्र हस्तर्पण कर तैल लेपन कर रोगी मान सुस्थ कले सुस्थ हेब बोली आम मान जाकब पुस्तक 5:14 पदर कह जाइए यह प्रभु मिराकुलस शक्ति आम प्रार्थना करुच्छू ये बाइबल आम मानको आपणकर आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट बा एलोपैथी ट्रीटमेंट विषय में बाइबल आम मानक अनुमति दे उदाहरण स्वरूप आम देखु जिसाय पुस्तक 38:21 जो राजा हेजेकिया कथा कहली देह सारे बड़ बड़ बइल बाहरी आपणकर कैंसर बीमार थिला से समय जिसाय भावदी कहले जिसाय 38:21 कहले डिबिरी को ताको बाटी दे डिमरी को बाटी दे कि ताको लेपन तार पिष्ट जदि आम से व्रण उपरे लेपन करिवो तबे सुस्थ बोली जिसाय भाववादी से मानको बतेदेले एवं से प्रकार कले एबे नूतन बाइबल रे आम देखु लुक्स समाचार 10:34 पदरे जो आपण मानकर
उत्तम सामर्थ्य कथा देखुचु जड़े लोक रास्त जाओ जाओ डकैत मैं मारी तले पकईदे रक्ताक्त कले क्षतव्यक्त कले जड़े उत्तम सामर्थ्य से बाट दे जाऊ से सांगे सांगे पट्टी बांधिदेले घातर तर जहाँ आघात चिन्ह तैल एवं आपण द्राक्षारस लेख लगेदेले गधपीठ बस गोटे पांथशाला को ने पांथशाला किसी पैसा दे पांथशाला मैंने वर्तमान आप क्लीनिक आपण नर्सींग होम भाई कम करूला से क्लीनिक को नहींगले कि पैसा आडभांस देदे कहले तुम ट्रिटमेंट कर आ फेरी फेरी आसवा बेले जहाँ अवशिष्ट बाकिया पैसा मुझे देवी बोली आमर नूतन बाइबल लुक सुषमा सर दस जाए चौतीस बजे देखुचु तेणु से लोक प्रथम फास्ट एड ने फास्ट एड देलापुर सांगे सांगे गोटे नर्सींग होम पांथशाला थी आग पुराणा भाषा ए जाक आम क्लीनिक नर्सींग होम कौ से जगह को नहीं आडमिट करदे किसी आडभांस पैसा दे बाकीटा से फेरी आसला देवाप प्रतिश्रुति गले से भाई टे सुस्थ है तेज स्नेहर भाई भाई मैंने आम जीवन रु समस्या रोग व्याधि समाधान रास्ता केवल प्रभु जीशु ठार अच्छी कारण स्वयं प्रभु जीशु कहले मो पथ सत्य जीवन से प्रभु जीशु विश्वास भरोसा कर ताहले आमर निश्चय आम निस्तार अच्छे रक्षा अच्छी आम वाक्य उद्धार कर प्रार्थना करवा आम धैर्यर सहित प्रार्थना अविरत कर चलिबा एवं लुभ ढाड़ी प्रार्थना करवा उपवास प्रार्थना करवा वाक्यभित्तिक संस्कार भित्तिक जीवन जापन करवा तेज प्रभु जीशु आम मान समस्त प्रकार रोग भेद सुस्थ करे आज समाज में आम देखु कारण जीशु से जीशु एक मान सहारा कारण हिब्रू पुस्तक 13:8 पद लिखाई जीशु गत काली आज एवं सबुदिन जीवित समान जीशु से ख्रीष्ट मरी नहांती से जदि च मरी चले पुनर्थित हेले स्वर्गारोहण कर वर्तमान प्रभु पिता परमेश्वर दक्षिण पार्श्व अच्छा आज आत्मार आम संगे अच्छा से प्रभु जीशु गत काली आज सबुदिन समान ख्रीष्ट से प्रभु जीशु पाखे समस्त समाधान रास्ता अच्छी से ही आरोग्य करेंगे से प्रभु जीशु मान को उद्धार करेंगे ये जीशुटा विश्वास कर संस्कार भित्तिक वाक्य भित्तिक संस्कार भित्तिक जीवन जापन कले निश्चित आम सुस्थ होगा आज ए 2023 साल आम स्थान स्थान विभिन्न जगार जो जगार प्रभुंर मनोनीत दास दासी मैंने प्रार्थना सभा करती जो जगार हिलिंग प्रार्थना कराए आज से जगार प्रभु जीशु उपस्थित हो हजार संख्यार लोक मान सुस्थ कर खबर आम देखु टीवी देखुचु न्यूज पेपर आम देखिपु तेणु प्रभु जीशु मरी ना प्रभु आज जीवित तांकर आम भरसा करवा तांकर वाक्य भित्तिक संस्कार भित्तिक जीवन जापन कले प्रभु जीशु आम मान समस्त रोग भेद उद्धार करवा आम जिंती राजा हेजेकिया आयुष जिंती 15 वर्ष बढ़ीगला आम जदि से प्रकार प्रार्थना कले प्रभु आमर आय बढ़े आम समस्ते सुस्थ जीवन जापन करवा तेब आपण मैंने समस्ते भल भाव शुणी मुझे समस्त को धन्यवाद दूसरी आपण मैंने सेयरिंग आपण मैंने आपणकर सब्सक्राइब कर समस्त को धन्यवाद दूसरी आपण मोर धर्मपत्नी आप समस्त प्रार्थना करतमान मोर स्त्री बर्तमान धर्मपत्नी पूरा प्राय 99% सुस्थ हो सारी तेणु आपण मैंने प्रार्थना करस्त को मोर हृदय आप समस्त को धन्यवाद दे रही जय जीशु।